बाराबंकी जनपद में शासन के निर्देशानुसार उत्तर प्रदेश दिवस 2026 के अवसर पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस पर पुलिस लाइन स्थित परेड ग्राउंड 2 पर ब्लैकआउट मॉक ड्रिल आयोजित की गई। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य आम नागरिकों को हवाई हमले और किसी भी अन्य आपात स्थिति के समय बचाव के तरीकों के प्रति जागरूक करना है। 23 जनवरी शाम 6 बजे चेतावनी सायरन बजते ही ब्लैकआउट की प्रक्रिया आरंभ हुई, जिसके अंतर्गत संबंधित क्षेत्रों की लाइटें बंद कर दी गई। जिलाधिकारी शशांक त्रिपाठी के निर्देशानुसार हवाई हमले से बचाव के लिए ब्लैकआउट मॉक ड्रिल को नागरिक सुरक्षा, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, पुलिस, स्वास्थ्य, रेड क्रॉस, विद्युत, अग्निशमन और होमगार्ड आदि सभी विभागों के द्वारा सम्मिलित रूप से संपन्न कराया गया। इस कार्यक्रम में जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी, स्वास्थ्य अधिकारी, रेड क्रॉस, विद्युत, अग्निशमन, होमगार्ड, पुलिस और प्रशासन के अन्य अधिकारी उपस्थित रहे। अंत में सभी स्टेक होल्डर्स और प्रतिभागियों का आभार व्यक्त कर मॉक ड्रिल समाप्ति की घोषणा की गई।